ट्रैवलर ने जब हेडसेबी ट्राइब के लोगों से उनका नाम पूछा तो इन्होंने कुछ ऐसे जवाब दिया। What's your name, my man? Ankan Kupu. What about you? टैंजानिया में रहने वाले ये लोग जिनको हडजा ट्राइब के नाम से जाना जाता है दुनिया की लास्ट सर्वाइविंग हंटर गैदरर कम्युनिटीज में से एक है और इनकी लैंग्वेज भी काफी यूनिक है। इनकी लैंग्वेज का नाम है हेडजेन, जिसमें ये क्लिक साउंड्स का यूज करके एक दूसरे से बातें करते हैं। ये दुनिया की बाकी सभी अदर लैंग्वेजेस से काफी अलग लैंग्वेज है। वैसे अब इस कम्युनिटी की लैंग्वेज और कल्चर दोनों काफी खतरे में है, क्योंकि टूरिज्म और बाकी लैंग्वेजेस ज्यादा बोलने की वजह से शायद आगे जाके इनकी क्लिक साउंड्स वाली लैंग्वेज पूरी तरह से खत्म हो सकती है। इसीलिए अब रिसर्चर्स ऐसा कुछ होने से पहले हेडजेन लैंग्वेज को डॉक्यूमेंट करने और उसे सेव करने का ट्राई कर रहे हैं, क्योंकि ये काफी रेयर लैंग्वेज है।